भाई आज के वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ सबसे कम बजट के अंदर में पूरा कंप्लीट डेस्कटॉप जो कि होने वाला है i3 प्रोसेसर के साथ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स मैं यूज करने वाला हूँ। तो भाई इस वीडियो को एंड तक जरूर देखो क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाली है। चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर सबसे पहला पार्ट्स मैं कौन सा यूज करने वाला हूँ। ये है जेब्रोनिक्स का H61 का मदरबोर्ड। इस बोर्ड के अंदर आपको मिलने वाला है 2 रैम स्लॉट जो कि DDR3 का होगा। इसके अंदर आप 16 GB रैम तक अपग्रेड कर सकते हो, लगा सकते हो। फिलहाल मैं इसके अंदर 8 GB की रैम लगा रहा हूँ। साथ ही साथ इसके अंदर 4 SATA स्लॉट, एक HDMI, एक VGA और 6 USB स्लॉट दिए हुए हैं। इसके अंदर आपको LAN का पोर्ट भी मिल जाएगा इसके अंदर और एक ऑडियो का जैक भी मिल जाएगा। अब बात करता हूं इसका प्रोसेसर के बारे में। मैं इसके अंदर यूज करने वाला हूं i3 के अंदर 3rd जनरेशन का प्रोसेसर। आप इसके अंदर i5, i7 कोई सा भी प्रोसेसर आप इसके अंदर लगा सकते हो, बट वो 2nd जनरेशन या 3rd जनरेशन दोनों में से कोई भी होना चाहिए। तीसरा जो पार्ट्स है वो है रैम, जो कि मैं यूज करने वाला हूं 8 GB की 4+4 के 2 स्टिक्स हैं और कंपनी सिमट्रॉनिक्स का है ये। इस रैम का जो फ्रीक्वेंसी है वो 1333 मेगाहर्ट्ज के अंदर है। चौथा पार्ट है इसके अंदर SSD जो कि मैं यूज करने वाला हूं 256 GB का। तो नेक्स्ट पार्ट है फैन जो कि ये प्रोसेसर के ऊपर लगने वाला है और ये इंटेल का है। तो भाई जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है वो है हमारा ग्राफिक कार्ड जो कि मैं लगाने वाला हूं जेब्रोनिक्स कंपनी का 2 GB DDR3 के अंदर। ये ग्राफिक कार्ड हमारे मदरबोर्ड के PCI एक्सप्रेस स्लॉट के अंदर लगेगा। इस ग्राफिक कार्ड के अंदर तीनों स्लॉट दिए हुए हैं जो कि HDMI, VGA और DVI तीनों स्लॉट है इसके अंदर। तो नेक्स्ट पार्ट है कैबिनेट सप्लाई जो कि मैं यूज करने वाला हूं जेब्रोनिक्स कंपनी का। इस कैबिनेट का मॉडल है चैंप और इस कैबिनेट के आगे 2 USB स्लॉट, एक ऑडियो जैक, एक ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। बात करूं इसके स्क्रीन के बारे में तो वो मैं यूज करने वाला हूं जेब्रोनिक्स कंपनी का। ये 19 इंच में होता है। इसके अंदर 2 स्लॉट दिए हुए हैं आपको, एक VGA का और एक HDMI का, और ये वॉल माउंटेबल भी होता है। लास्ट आ जाता है हमारा एसेसरीज के अंदर मैं आपको देने वाला हूं कीबोर्ड माउस लैपकेयर कंपनी का और वेब कैमरा, और साथ ही साथ में एक माउस पैड आपको साथ में देने वाला हूं। करूं मैं इसके वारंटी के बारे में तो इसके मदरबोर्ड के ऊपर आपको 2 इयर्स की वारंटी मिलने वाला है और रैम के ऊपर 3 ईयर वारंटी मिलने वाला है। SSD के ऊपर भी 3 ईयर वारंटी मिलने वाला है। प्रोसेसर के ऊपर 1 ईयर की वारंटी मिलने वाला है और इसके जो LED है, LED के ऊपर आपको 1 साल की वारंटी मिलने वाला है और आपका कीबोर्ड माउस के ऊपर भी 1 ईयर वारंटी मिलने वाला है। पावर सप्लाई के ऊपर 3 ईयर की वारंटी आती है और ग्राफिक कार्ड के ऊपर 1 ईयर की वारंटी आएगी। इस सिस्टम पे आप सारे काम कर सकते हो, वो चाहे वीडियो एडिटिंग करनी हो, गेमिंग करनी हो या ऑनलाइन क्लासेस लेना हो, कोई भी मल्टीटास्किंग सारे काम कर सकते हो इस सिस्टम के ऊपर। भाई बात करूं फाइनली इसके प्राइस के बारे में तो इसका प्राइस जो होने वाला है वो आपका 11,000 रुपए में ये पूरा सेटअप आपको मिलने वाला है। आप बहुत लोग ये सोचते होंगे कि 10, 11,000, 12,000 के रेंज में हमें डेस्कटॉप नहीं मिल सकता, लेकिन हमारे पास आपको ये पूरा कंप्लीट सिस्टम 11,000 रुपए में मिल सकता है। तो भाई अगर मेरा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आपको ऐसी ही अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको आगे मिलती रहे।